वेलकम गाइस। सो आज हमने एक बहुत ही प्यारा पीसी बिल्ड किया है 1 लाख रुपीज के बजट में। और इसके अंदर अपन ने जो ये पीसी बिल्ड हुआ है वो एएमडी में हुआ है प्रॉपर। इसके अंदर आप ट्रिपल ए टाइटल्स के कोई से भी गेम्स खेल सकते हो, वो भी हाई सेटिंग्स में। इसकी आप फुल सेटअप देख सकते हो। प्लस इसकी कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो Ryzen 5 का न्यू प्रोसेसर अभी लॉन्च हुआ है 7500F, जो कि 6 कोर 12 थ्रेड्स के साथ आता है, वो अपन ने इसमें यूज किया है। प्लस इसके अंदर अपन ने मदरबोर्ड यूज किया है B850 का गेमिंग X Wi-Fi 6E। रैम यूज की है 32GB की 16x2 का किट है 6000 मेगाहर्ट्ज में। स्टोरेज यूज किया है 1TB NVMe WD Blue है Zen 4 में। कैबिनेट यूज किया है 4 ARGB फैंस के साथ में है। Zebronics का Argo 10 है, फिश टैंक की शेप में है। पावर सप्लाई ली 750 वाट 80+ ब्रोंज में डीप कूल की है। इसके अंदर एयर कूलर भी अपने डीप कूल का लिया है AG620। ग्राफिक कार्ड की बात करें तो सफायर का प्योर है 9060 XT 16GB में। और गेमिंग में नो कॉम्प्रोमाइज विद 16GB VRAM के साथ में है। तो अगर आप भी ये कंप्लीट पीसी बिल्ड करवाना चाहते हैं तो हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारे शॉप पे विजिट कर सकते हैं। थैंक यू।